एआई ने करवाई प्रभास और अनुष्का शेट्टी की शादी, तस्वीरें देख झूम उठे फैंस। प्रभास और अनुष्का शेट्टी की कुछ तस्वीरें वायरल हो रही है इंटरनेट पर। नमस्कार दोस्तों, बॉलीवुड समाचार में आप सभी का स्वागत है। मैं आपके साथ साक्षी गुप्ता। ये बढ़ते हैं बॉलीवुड के कुछ खास खबरों के साथ। इन दिनों साउथ सुपरस्टार प्रभास अपनी मोस्ट अपडेटेड फिल्म सालार को लेकर सुर्खियों में है, जो इस साल 22 दिसंबर को रिलीज होने वाली है, जिसका क्लैश बॉलीवुड किंग शाहरुख खान की मोस्ट अपडेटेड फिल्म डंकी के साथ होने वाला है। इसी बीच प्रभास के फैंस को एआई की ओर से गिफ्ट मिला है। दरअसल सोशल मीडिया पर प्रभास और अनुष्का शेट्टी की कुछ वायरल तस्वीरें हो रही हैं, जिनमें दोनों की शादी होने से लेकर बेटा बेटी तक नजर आ रहे हैं। दोनों की ये फोटो फैंस को खूब पसंद आ रही है। दरअसल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की ओर से प्रभास और अनुष्का शेट्टी की कुछ फोटो जनरेट की हैं, जिनमें दोनों की शादी की तस्वीरें के साथ साथ बेटी की भी तस्वीरें हैं वायरल हो रही हैं, जिनको काफी पसंद किया जा रहा है उनके फैंस के द्वारा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की ओर से ये फोटो शेयर की है, उनमें प्रभास और अनुष्का शेट्टी शादी के जोड़े में नजर आ रहे हैं और साथ ही दोनों की शादी हो चुकी है। इतना ही नहीं, फोटो में दोनों की एक क्यूट बेटी भी नजर आ रही है, जिसके साथ दोनों की फोटो में हैप्पी फैमिली दिखाई जा रही है। एक फोटो में दोनों की बेटी बड़ी नजर आ रही है। दोनों की इन वायरल फोटोज की काफी प्रशंसा की जा रही है। एआई की ओर से जनरेट की गई प्रभास और अनुष्का शेट्टी की वायरल हो रही क्यूट फोटोज को फैंस का खूब प्यार मिल रहा है। बता दें कि प्रभास और अनुष्का की पहली मुलाकात हिट तेलुगु फिल्म बिल्ला के सेट पर हुई थी, जिसके बाद दोनों एक दूसरे के साथ स्ट्रांग बॉन्डिंग शेयर करते हैं। वहीं फैंस दोनों की जोड़ी को खूब पसंद कर रहे हैं। दोनों ने साथ में कई फिल्मों में काम किया। आखिरी बार दोनों ने बाहुबली में साथ काम किया था और वो साथ नजर आए थे। खैर ये छोड़िए, आप मुझे ये बताइए कि जो एआई जनरेटेड है, आप क्या चाहते हैं? ये रियल भी होना चाहिए, मतलब इनकी शादी रियल में होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? आप मुझे कमेंट्स में जरूर बताएं। और भी ऐसे अपडेट के लिए बॉलीवुड समाचार को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। तब तक के लिए नमस्कार।